किस पेड़ को काटने पर बच्चे के रोने की आवाज आती है? आपके ऑप्शन है ए ब्लडवुड ट्री, बी बरगद का पेड़, सी मेंढक का पेड़ और डी पीपल का पेड़। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी मेंढक का पेड़। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो, नॉलेजफुल लगी हो, तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों और परिवारों में शेयर कीजिए। और इसी प्रकार के वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इस प्रकार के वीडियो हर रोज़ लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।